हाय फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मल्टीब्रांड कार सर्विस में आप सभी का स्वागत है। तो आज का जो टॉपिक है, एक मेरे के पास मर्सिडीज़ ई क्लास आया। आने के बाद गाड़ी का कस्टमर का कंसर्न है जो वो गाड़ी समटाइम गाड़ी मिसफायरिंग होता है, समटाइम लॉन्ग रन लेता है, ऐसा प्रॉब्लम है। तो मैं फर्स्ट क्या किया, मैं गाड़ी का कंप्यूटर डाला। कंप्यूटर डालने के बाद इंजन में कोड है P045500, ए ग्रेड लीकेज इन द इवेपोरेटिव इमिशन कंट्रोल सिस्टम। तो ये जो कोड है पेट्रोल टैंक के अंदर जो गैस है वो गैस को रिसर्कुलेशन करता है चारकोल कैनिस्टर का थ्रू इंजन में, उसको रीयूज करता है। वो गैस को वेपर में कन्वर्ट करके इंजन में जाके उसको रीयूज करता है। तो उधर से किधर से भी लीक आएगा तो ये कोड आपका शो करेगा। तो मैं पूरा पाइप चारकोल कैनिस्टर पूरा चेक किया, मेरे को लीक किधर से नहीं मिला। तो लास्ट में पीछे का सीट खोल के इसका फ्यूल पंप और फिल्टर चेक किया तो मेरे को फ़िल्टर में इधर से क्रैक मिला। ठीक है, देख सकते हैं आप कि क्रैक है। तो ये क्रैक का वजह से पेट्रोल का जो अंदर जो प्रेशर है वो प्रेशर लीक कर जा रहा है। इसके लिए गाड़ी समटाइम एक्सपायरिंग हो रहा है, समटाइम लॉन्ग क्रैंक भी ले रहा है। तो मैंने इसको फ़िल्टर चेंज किया। फ़िल्टर चेंज करने के बाद में गाड़ी टेस्ट ड्राइव किया तो मेरा गाड़ी अभी ठीक हो गई। तो अगर आपका ऐसा कोड आएगा तो आप एक बार पाइप तो चेक करना ही है आपको, साथ में इसका पेट्रोल पंप और फिल्टर दोनों चेक करना है, क्योंकि अगर ऊपर से ऐसा क्रैक आएगा तो ये कोड आएगा और आपका गाड़ी में ये प्रॉब्लम आएगा। तो यही था कंसर्न। तो अगर आपका गाड़ी में सेम ऐसा कोड आए कभी तो आप ऐसे मेरा वीडियो देख के चेक कर सकते हैं। तो आज के लिए तो बस इतना ही है। अगर मेरा वीडियो आप सभी को पसंद आया तो मेरा चैनल को शेयर सब्सक्राइब और लाइक कर देना है, और मिलते हैं अगले नया टॉपिक पर। थैंक यू फॉर वॉचिंग।